क्या आप इन्हें इनकी आवाज से गैस कर सकते हैं कि नहीं? आइए देखते हैं। मैं 1 मिलियन सेलिब्रेट करने गई थी अपने दोस्तों के साथ। अगर आप लोगों को पता है कौन है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इट्स पायल गेमिंग। राउंड नंबर 2 एक्सपेरिमेंट टाइम, बहुत मजा आने वाला है आपको तो। अगर आपको पता है कौन है तो इस वीडियो को लाइक कर देना। इट्स ट्रैकिंग टैग। राउंड नंबर 3 मैच 100, अगला मैच 100 देख रहा है कि नहीं? क्या आपको पता है ये किसकी आवाज है? इट्स खगेश। बोनस राउंड। गाइस अगर आप अभी के भी चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो इस खतरनाक अगर आप लोगों को पता है ये कौन है तो कमेंट बॉक्स